बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नई वीडियो के साथ मैं रहीम बाचा एक बार फिर आप सबकी खिदमत में हाजिर हूँ। इंशाल्लाह आज की वीडियो स्वात मोटरवे कंस्ट्रक्शन एरिया की है। इस वक्त मैं शाकोट एरिया पर मौजूद हूँ और टनल 2 के नज़दीक ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो टनल 2 पर तो एक जो ब्रिज है उस पर जो तारकोल का काम है वो शुरू हो चुका है और इसके नज़दीक जो ओपन टनल है उस ओपन टनल पर भी काम शुरू हो चुका है। तो उसका वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, ये आप देख सकते हैं। और इसके नज़दीक जो पहाड़ है उस पहाड़ की कटाई का काम और सफाई का काम भी शुरू हो चुका है। आज की वीडियो बस इतनी थी कि टनल 2 के नज़दीक जो ओपन टनल है उस पर भी काम शुरू हो चुका है। तो आज की वीडियो बस इतनी थी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और हम आपके लिए अच्छी वीडियो बनाएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि हमारी नई वीडियो आप तक पहुंच सके। और इस वीडियो को आपने पूरा देखना है।